हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों से बात करूंगा बदलते मौसम में क्या क्या परेशानियां होती है। मेरा नाम डॉक्टर सरताज आलम अयान ENT हॉस्पिटल से बोल रहा हूं। बदलते मौसम में ये जैसे गर्म का मौसम जा रहा है और ठंडी की मौसम आ रही है, तो इसमें सर्दी, खांसी और गले में खराश होता है। तो इससे बचने के लिए आप गर्म पानी का सेवन करें और गर्म पानी से गलगला कर लें। ठंडे सामान का इस्तेमाल नहीं करें, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, फ्रिज के सामान, दही और केला से बचें।